क्या कारण हो सकते हैं क्रॉनिक कफ के या क्रॉनिक लेरिंजाइटिस के? आप ज़्यादा ऊंचा बोलते हैं, बार बार बोलते ही रहते हैं, आप लेक्चरर हैं, आप सिंगर हैं, आप कोई भाषण देते हैं, बार बार बोलने से गले में सूखापन रहता है, आवाज़ के जो तारे हैं वो आपस में जब बार बार टकराती है तो उसमें सूजन आ जाती है, उसमें कुछ नोड्यूल या दाना टाइप बन जाता है और वो बार बार इरिटेट करता है आपको। इसलिए बार बार आप कोशिश करते हैं कि कुछ निकालें, निकलता कुछ खास है नहीं। तो इन केसेस में भी आपको क्रॉनिक लेरिंजाइटिस या क्रॉनिक फेरेंजाइटिस के फीचर्स शुरू हो जाते हैं। इन सब केसेस में आपको प्रॉपर डॉक्टर से सलाह लेके इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेके इसको आप ठीक कर सकते हैं।